हेलो गाइस, मैं रजनी बांसल। मेरा चैनल है द योग गुरु। अभी मैंने इसको स्टार्ट किया है, न्यू चैनल को। आप इसको लाइक और सब्सक्राइब करें। इसमें मैं योग से संबंधित सभी जो भी एक्सरसाइज और प्राणायाम है उनके बारे में आपको जानकारी दूंगी। आप नई नई एक्सरसाइज, प्राणायाम और योगासन सीखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। जिसको भी किसी जुकाम या साइनस या एस्थमा या छिंके वगैरह की प्रॉब्लम आती है तो उनके लिए एक स्पेशल प्राणायाम, जिसको हम भस्त्रिका प्राणायाम के नाम से जाना जाता है, उसको करेंगे। सबसे पहले उसके लिए हम अपनी एक मुद्रा लगा लेंगे। ऐसे एक अंगूठे और उंगली को मिला के ये मुद्रा बनाएंगे। इसको घुटनों के ऊपर रखेंगे, सामने सीधा दिखे। गहरा लंबा श्वास भरेंगे और गहरा लंबा श्वास छोड़ेंगे। पूरा भरें गहरा लंबा श्वास, फिर गहरा लंबा श्वास छोड़ें। श्वास को पेट में ना भरकर छाती में भरना है, गहरा लंबा श्वास लेना है। जितना आप गहरा ले सकते हैं उतना गहरा लंबा श्वास लीजिए। उसके बाद इसमें कुछ क्रियाएं भी ऐड कर सकते हैं, जैसे श्वास लेते हुए सामने हाथों को ले जाएंगे। पहले तो लेंगे, मुट्ठियों को बंद करेंगे, पूरा प्रेशर हाथों के ऊपर। फिर श्वास भरते हुए पीछे जाएंगे, छोड़ते हुए आगे जाएंगे। हर एक क्रिया को श्वासों के साथ करेंगे। इसको 20 बार करेंगे। इसकी दूसरी क्रिया पे हाथों को फैलाएंगे पूरा। श्वास भरते हुए पीछे जाएंगे, श्वास छोड़ते हुए आगे आएंगे। इसको भी 20 बार करेंगे। उसके बाद इससे नेक्स्ट है, श्वास भरते हुए ऊपर जाएंगे और श्वास छोड़ते हुए नीचे आएंगे। इसको भी श्वासों के साथ करेंगे। इसमें फोर्थ क्रिया, श्वास भरते हुए ऊपर जाना है और श्वास छोड़ते हुए नीचे जमीन पर हाथों को लगाना है। पूरा श्वास भरेंगे। इसको भी 20 बार रिपीट करेंगे। फिर उसके बाद 5वीं क्रिया है, श्वास भरते हुए एक बार नीचे, एक बार ऊपर। श्वास छोड़ेंगे। श्वासों के ऊपर ध्यान, बिल्कुल श्वासों के ऊपर जैसे हम ध्यान देंगे उतना ही ये बहुत इफेक्टिव रहेगा हमारे लिए। तो जिनको भी जुकाम है या छींकों की समस्या आती है उनके लिए ये बहुत उपयोगी प्राणायाम। इसको प्रतिदिन सुबह खाली पेट और शाम को भी आप कर सकते हैं 5-5 मिनट तक। तो आपकी ये समस्या बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। ऐसे ही आप मेरे वीडियो को देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करते रहें। धन्यवाद।